वो चैंपियन जो इसके लिए खड़ा हुआ जिस पर उसने यकीन किया 20 जून उन्नीस को बॉक्सिंग लेजेंड मोहम्मद अली को वियतनाम जंग के मुसवदे से इनकार करने पर सजा सुनाई गई अली अमेरिकी जंग का खुला मुखालिफ था उसका यह कहा मशहूर था कि मेरा एन यानी बेतकोंग से कोई झगड़ा नहीं जंग के खिलाफ बढ़ती हुई मजामत को दबाने की कोशिश में अली को ज्यादा से ज्यादा पाँच साल कैद और दस हजार डॉलर जुर्माने की सजा सुनाई गई Black people, babies and children, women. How can I shoot them poor people, I'm just take me to jail. अली की सज़ा जंग मुखालिब तहरीक में एक अहम मोड़ थी सजा ने सिर्फ जंग मुखालिफ तहरीक को तेज़ करने का काम किया उनकी हिमायत में दुनिया भर में मुजाहरे हुए मिसर से गयाना लंदन से खाना तक और चार साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने उनकी सजा को का खत्म कर दिया लेकिन अली का मौका पहले ही तारीख रकम कर चुका था अली सिर्फ़ एक बॉक्सर नहीं बल्कि उससे ज़्यादा था वो शहरी हकूक़ की अलामत मजहबी रहनुमा और नाानसाफ़ी के खिलाफ मजामत की आलमी अलामत था वेतनाम में लड़ने से उसका इनकार ज़मीर की आवाज़ का एक ताकतवर अमल था जिसने तारीख के धारे को बदलने में मदद दी अली की मीरास हिम्मत यकीन और खुद इरादियत हैं वो जिस चीज़ पर यकीन रखता था उसके लिए खड़ा हुआ जबकि ये सब उस वक्त गैर मकबूल था उसने खामोश होने से इनकार कर दिया जबकि इसका मतलब कैद का सामना करना था दुनिया के लाखों लोग उससे मुतासर हुए अपनी आज़ादी की जंग लड़ने के लिए अली के अल्फाज और अमाल आज भी गूंजते हैं ऐसे वक्त में जब हुकूमतें एक बार फिर नौजवानों को गैर मुनफाना जंगों में लड़ने के लिए भेज रही हैं अली की कहानी एक याद दहानी है कि हमें अपने असूलों से कभी दस्तबरदार नहीं होना चाहिए हमें हमेशा उसके लिए खड़ा होना चाहिए जिस पर हम यकीन रखते हैं चाहे कोई भी कीमत क्यों ना हो